इस वक्त मैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल किश्तवाड़ में खड़ा हूँ और मेरे पीछे जो ये आप बिल्डिंग देख रहे हैं, इस बिल्डिंग में जो है वो ऑक्सीजन प्लांट लगना है, क्योंकि कोरोना को टैकल करने के लिए दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो है वो मेडिकल की तरफ से ज़रूरी है, जिसमें एक ऑक्सीजन प्लांट है और उसके अलावा जो है वो वेंटिलेटर्स हैं। किश्तवाड़ हॉस्पिटल में ऑक्सीजन प्लांट जो है वो पिछले साल सैंक्शन हुआ था पीएम केयर फंड्स में, लेकिन अभी तक जो है ये इंस्टॉल नहीं हुआ। लेकिन अभी हमें जो इत्तला मिल रही है, अगले कुछ दिनों में जो है ये ऑक्सीजन प्लांट का जो मशीनरी है वो यहाँ पर पहुँचेगी। और जो सिविल वर्क है, सिविल वर्क मीन जो बिल्डिंग है जिसमें उस ऑक्सीजन प्लांट को इंस्टॉल करना है, ट्रांसफार्मर जो सीधे मेरे सामने है आप देख सकते हैं, ये वायर जो है यहाँ से पड़ी हुई है, सब जो सिविल वर्क जो है वो सारा कंप्लीट है। अब सिर्फ जो मशीनरी है, जो प्लांट है वो आना है और इस बिल्डिंग के अंदर जो है वो प्लांट इंस्टॉल होगा। उसके अलावा जो वेंटिलेटर्स है, वेंटिलेटर्स एक इम्पॉर्टेंट हैसियत रखते हैं। अगर किसी को कोविड ज़्यादा एक्सटेंड होता है और उसकी ऑक्सीजन सैचुरेशन जो काफ़ी फाल होती है, तो उस वक्त हाई फ्लो ऑफ ऑक्सीजन जो है वो पेशेंट को दिया जाता है और वो जो है वो वेंटिलेटर से दिया जाता है। जो ऑक्सीजन कंसनट्रेटर है वो यूज़फुल तो है, लेकिन जब पेशेंट का सैचुरेशन रेट काफ़ी नीचे फाल होता है तो उसमें सिर्फ जो है वो वेंटिलेटर जो है वो ज़रूरत होती है, जिसमें 65 लीटर पर सेकेंड के हिसाब से जो है वो ऑक्सीजन फ्लो होता है, जो हमें बताया गया है। किश्तवाड़ हॉस्पिटल में 16 वेंटिलेटर्स है, 30 कार्डिक मॉनिटर्स है, 2 डिफ्लेटर्स हैं और बाकी जो मशीनरी है वो पिछले साल से जो है वो डिफंक्ट पड़ी है और उसको यूज़ में जो है वो नहीं लाया गया है। इसकी वजह जो है ये बताई जा रही है कि जो स्टाफ है, क्योंकि जो 16 वेंटिलेटर्स है और जो बाकी जो मशीनरी जिसकी करोड़ों की कीमत है पीएम केयर फंड्स में जो है वो पिछले साल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल किश्तवाड़ को जो है वो प्रोवाइड की गई है, लेकिन बदकिस्मती की बात है अभी तक उनको जो है वो इंस्टॉल नहीं किया गया है और उनको फंक्शनल नहीं किया गया है, जिसकी सिर्फ एक वजह है कि किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में जो है वो मैन पावर नहीं है। और एक तो मैन पावर है और दूसरा जो वेंटिलेटर है उसको हाई फ्लो ऑक्सीजन चाहिए, जो सिर्फ जो ये प्लांट यहाँ पर लगने जा रहा है और उम्मीद है, बताया जा रहा है अगले 2-3 दिन में जो है वो लगेगा। जब तक ये प्लांट जो है वो इंस्टॉल नहीं होगा, वो जो 16 वेंटिलेटर से उनको फुली फंक्शनल नहीं किया जा सकता है। और हमें इंफॉर्मेशन ये भी मिली है कि जो यहाँ के डिप्टी कमिश्नर है, यहाँ के जो मेडिकल सुप्रिटेंडेंट है, उन्होंने जो है वो हायर अथॉरिटी से जो है ये इशू जो है वो उठाया है। आप देख सकते हैं, मैं ये विजुअल्स दिखा रहा हूँ आपको, जो ये वेंटिलेटर्स के हैं और जो सामान पीएम केयर फंड्स में जो है वो पड़ा हुआ है। आप भी पहले देखिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आगे क्या है। इनमें भी ऑक्सीजन लगता है पीछे सिलेंडर, लेकिन लगेगा हमें वही क्या वो साइड उसमें लगेगी, वो साइड भी लगेगी। इसलिए मुझे दिखाया था ना कि अगर इसके लिए होगा तो आप ऑक्सीजन भी इसको सिलेंडर फिर जाकर हमारा मसला होगा। एक मार्च की फी दूसरा कमरा भी छः बेड इस साइड, 6 उस साइड, 12। और डिजास्टर में है हमारे ये वाले बेड नहीं उन्होंने इसको हमने चीजें लगा This is all made in India. Made in India. Pradhanmantri Care. हमारे 80 का पूरा फंक्शन तो कोई इशू अच्छा।
Sir, it could be bigger. In a color, became option or वो मैं दिखाऊंगा ना डिजास्टर में खड़े होते हैं और उधर भी देखेंगे वो सब ट्रेन को देखेंगे सारी ऐसी 16 हाँ वेंटिलेटर जिसमें 15 है टायर में सच में अगर हमारे पास अगर चले हाई फ्लो हो तो वो हमारा 2-3-4 घंटों में दवाई से धा दो तो वहाँ से यहाँ तो फिर आधे लोग आपकी मर जाएंगे तब नहीं मरे क्या फायदा आपने ये विजुअल्स देखे कि किस तरह से जो ये वेंटिलेटर जो है यहाँ पर पड़े हुए हैं और बताया जा रहा है कि अगले कुछ दिनों में जो है इसके लिए भी जो है वो स्टाफ अरेंज होगा। तो कुल मिलाकर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल किश्तवाड़ में तो इक्विपमेंट्स पड़े हुए हैं और बदकिस्मती की बात यह है कि जब पिछले साल कोविड हुआ हमने आनंद फानंद में जो है वो चीज़ें खरीदनी शुरू की, लेकिन उसको कौन चलाएगा, उसको कैसे बैकअप करेगा। ये इस तरह की बात है कि आप गाड़ी जो है वो खरीदते हो लेकिन उसमें टायर नहीं है, तो जो जब तक आप टायर नहीं गाड़ी को लगाओगे तो वो गाड़ी कैसे चलेगी। फिर बात यह है कि गाड़ी आपके पास है, उसको टायर भी है लेकिन उसको ड्राइवर चलाने वाला नहीं है। जब तक ड्राइवर नहीं होगा वो गाड़ी जो है वो बेकार है और वो बैठी रहेगी। वही हालत जो है इस वक्त डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल किश्तवाड़ की है, जहां पर 16 जो वेंटिलेटर्स है वो पड़े हैं, बेकार पड़े हैं, क्योंकि यहाँ पर उसको चलाने के लिए स्टाफ नहीं है। उसको फुल फ्लैश स्टाफ चाहिए, एनेस्थीसिया चाहिए, एनेस्थीसिया असिस्टेंट चाहिए, 3 शिफ्टों में जो है वो बंदे चाहिए। अगर एक शिफ्ट में 4 बंदे होंगे तो अगर 3 शिफ्टें होंगी तो वो 12 बंदे होते हैं। उसके अलावा वेटिंग में भी कुछ लोग होने चाहिए। कुल मिलाकर उन वेंटिलेटर्स को फंक्शन करने के लिए कम से कम 16 से 20 के करीब जो है वो स्टाफ चाहिए और डॉक्टर्स चाहिए। और उसके अलावा जो ये ऑक्सीजन प्लांट मेरे पीछे जो लगने जा रहा है उसका फंक्शनल होना ज़रूरी है, क्योंकि डॉक्टर्स कहते हैं कि अगर हम उसको जो सिलेंडर उनके पास है अगर उसको वेंटिलेटर्स को फंक्शन किया जाएगा, अगर उन ऑक्सीजन सिलेंडर के बेस पे उनको चलाया जाएगा और जिस वक्त पेशेंट वहाँ पर चढ़ा होगा और ऑक्सीजन ख़त्म होगी तो वो उस पेशेंट को फिर बचा नहीं पाएंगे और उसके बाद जो है वो ब्लेम जो है वो डॉक्टर पर आएगा और हॉस्पिटल अथॉरिटीज़ पे आएगा। और जो हॉस्पिटल अथॉरिटीज़ और जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो अपने सिर जो है इसको लेना नहीं चाहती है। तो इसलिए जो है वो चाहते हैं कि जब तक ये ऑक्सीजन प्लांट फंक्शनल नहीं होगा और स्टाफ नहीं आएगा तब तक जो है वो जो ये वेंटिलेटर से और जो बाकी इक्विपमेंट से आप समझे कि जो ICU है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल किश्तवाड़ का इंटेंसिव केयर यूनिट, उसको तब तक फंक्शनल नहीं किया जा सकता है जब तक ये ऑक्सीजन प्लांट और मैन पावर जो है उसको नहीं मिलेगी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया सुनने के लिए।